जिनको हिचकी बहुत ज़्यादा आ रही है, हिचकी से परेशान हैं, ऐसे लोग एक गिलास जितना पानी पी ले तो उससे हिचकी बंद हो जाती है। या फिर जो पेशेंट हैं उनको सडनली चौंका दीजिए, चाहे डरा दीजिए, कुछ सरप्राइज दे दीजिए या फिर किसी तरह से उनको चमका दीजिए, तो इससे भी हिचकी ज़्यादातर रुक जाती है। ये 2 उपाय करने के बाद भी अगर हिचकी नहीं रुकती है तो आंवला का जूस आधा कप जितना ताज़ा निकाल के थोड़ा गर्म करके उसमें 1-2 चम्मच घी मिला के सूर्यास्त से 1.5-2 घंटा पूर्व पेशेंट को पिला दीजिए। ऐसा 1-2 बार करने से हिचकी रुक जाती है।